Hello students, today we will discuss savings function or propensity to save. So in savings function, we are going to discuss the functional relationship between your savings and your income. It is just similar to your consumption function, but in savings function, we will discuss about savings and its relationship with income. So let's start the topic. Savings function or propensity to save is basically the functional relationship between savings and income. It basically represents that what portion of income will be saved. So here you can see that S is the functional relationship of Y. So basically it depicts that aap apni income ka kitna proportion you will save. Fine. So, saving schedules and the types of propensity to save. So, here we have basically the schedule first. Jahan pe you can see that this is your income and this is your consumption and savings. So, savings ka basic, bache, savings hota kya hai? Basically, income ka wo part jo aapne consume nahi kara. For example, if you're earning 100. 100 में से आप कितना खर्च कर रहे हो 70 रुपीस, तो बाकी का जो 30 रुपीस है उसका क्या करोगे? फेंक दोगे बाहर मार्केट में? नहीं करोगे ना. यू विल डू सेविंग्स. आप क्या करोगे? इतने की सेविंग्स करोगे. सो दैट मींस इनकम का वो पार्ट जो आपने कंज्यूम नहीं करा है, सो दैट पार्ट ऑफ योर इनकम इज बेसिकली माई सेविंग्स. फाइन. So here you can see, जैसे जैसे my income is increasing, my savings are also increasing. Initially you can see my savings are in negative. Why? Because हमारे पास इतना income ही नहीं है कि हम अपना क्या करें, consumption को fulfill कर पाए या अपनी needs fulfill कर पाए. तो उस time पे हमारा savings क्या हो जाता है? Zero हो जाता है. But जैसे जैसे हमारा income क्या होगा? Increase होगा. So हमारा consumption savings भी क्या होगा? इंक्रीज होगा. सो दैट मीन इनकम और सेविंग्स के बीच में भी कैसा रिलेशन है? पॉजिटिव रिलेशन है, जैसा हमारा हमने इनकम एंड कंजम्पशन के बीच में देखा था. द एपीएस एंड एमपीएस वी विल डिस्कस बोथ ऑफ देम आल्सो इन द अपकमिंग स्लाइड्स. सो लेट्स स्टार्ट फर्स्ट विद द डायग्राम. सो हियर यू कैन सी द डायग्राम ऑफ सेविंग्स फंक्शन. सो द savings function basically starts from below the origin. यहाँ पे हमारा origin है, वो zero level है, और savings sub function हमेशा क्या होगा? Negative side से शुरू होगा. And why from negative side? Because at zero level of income, हमारा जो consumption होता है, it's always there. So at that time, हमारा जो savings होगा, वो क्या होगा? Negative में होगा. But जैसे जैसे हमारा income क्या होता है? Increase होता है. My savings also increases. That's why इसका जो slope कैसा है, वो positively sloped है. Fine. And you can see this point E. At this point, मेरा जो savings है, वो किसके equal हो जाएगा? Zero के equal हो जाएगा. और इस point को हम क्या बोलते हैं? Break even point. Because at this point, हमारा savings क्या होता है? Zero होता है. And plus, हमारा जो consumption है, वो किसके equal होता है? हमारी income के equal होता है. तो यहाँ पे हमारा सेविंग्स क्या होता है? जीरो होता है. एंड बिफोर ब्रेक इवन दिस पॉइंट, यहाँ पे पूरा हमारा सेविंग्स क्या होगा? नेगेटिव होगा. एंड आफ्टर ब्रेक इवन, दैट मींस आफ्टर द पॉइंट डी, दिस पॉइंट, यहाँ पे हमारा सेविंग्स क्या है? पॉजिटिव है. सो दिस इज बेसिकली द डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन ऑफ योर सेविंग्स फंक्शन. नाउ लेट्स सी सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अबाउट सेविंग्स. The first point says that the savings curve starts from starts below origin. जब का origin है उसके below से क्या होगा? और it will start from the negative side. The point number two says the slope of the savings curve is positive. Yes, it is positive because of your positive relation between savings and your national income. That's why your slope of your savings curve is positive. And at break-even point, हमारा savings किसके equal होता है? Zero के equal होता है. Why it is zero?
because at this point मेरा consumption किसके equal होता है y के, so that's why मेरे को इस point को हम क्या बोलते हैं break even point, और इस point पे हमारा savings क्या होता है zero होता है. The next point says that after break even point हमारा savings क्या हो जाएगा will become positive, that after that point or the break even point is achieved उसके बाद हमारा सेविंग्स किस में होने लग जाएगा पॉजिटिव होने हो जाएगा. दैट मींस हमारा इनकम क्या हो जाएगा ज्यादा हो जाएगा और कंजम्पशन कम हो जाएगा. दैट्स व्हाई वी विल स्टार्ट सेविंग नाउ. ओके आई होप दिस मच इज क्लियर. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट और द टॉपिक. नाउ वी विल डिस्कस द टाइप्स ऑफ प्रोपेंसिटीज वी हैव. सो द बेसिकली वी हैव टू टाइप्स ऑफ प्रोपेंसिटी टू द सेव. द फर्स्ट वन is basically your average propensity to save, and the second one is marginal propensity to save. So let's start with the APS first, and let's see its definition and the application. So APS is basically the ratio of total savings to total income. That means आपने अपनी total income का what proportion you have saved. That is basically APS. And what is the formula to calculate APS is S upon Y. For example, my income is 100 and I am consuming 60. So in that case, mera savings kitna ho jayega? 40, right? Because Y is equals to C plus S. So main easily nikal sakti hu. Aur agar aapse pucha jaye ki bataiye APS क्या होगा, तो क्या होगा, क्या लिखेंगे हम, दैट इज 40 डिवाइडेड बाय 100. सो APS की वैल्यू क्या हो जाएगी 0.4. सो दैट मींस अराउंड 40% ऑफ योर इनकम वी आर डूइंग सेविंग्स. आई होप दिस मच इज क्लियर. सो नाउ लेट्स सी द इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स अबाउट APS. The first one is APS 0 at break-even point. Yes, because it is 0. Why it is 0? Because at break-even point, my savings is 0. That's why my APS is also 0. Second, APS can never be equal to 1 or more than 1. APS kabhi bhi 1 ya more than 1 nahi ho sakta. Because aise kabhi nahi ho sakta ki aap jitna bhi earn kar rahe ho, sara ka sara kya kar rahe ho, save kar rahe ho, kuch bhi consume nahi kar rahe ho. That is not at all possible. क्योंकि ह्यूमन सर्वाइवल के लिए वी नीड टू डू सर्टेन कंजम्पशन. ओके एंड वन क्यों नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता दैट यू आर सेविंग लेस एंड यू आर स्पेंडिंग मोर. सो दैट्स व्हाई एपीएस कैन नेवर बी इक्वल्स टू और मोर देन वन. द नेक्स्ट पॉइंट इज एपीएस कैन बी नेगेटिव और लेस देन वन. नेगेटिव हो सकता है, वन से कम हो सकता है ऑफकोर्स, क्योंकि हमारा सेविंग्स नेगेटिव हो सकता है. दैट्स व्हाई एपीएस कैन आल्सो बी नेगेटिव. और लेस देन वन कब होगा, जब हमारा क्या है कंजम्पशन इज लेस, कंजम्पशन इज मोर एंड माय इनकम इज लेस. सो एट दैट पॉइंट माय एपीएस वुड बी नेगेटिव. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव. अभी हमने एपीएस में पढ़ा दैट अगर हमारा इनकम जो है उस इनकम का कितना प्रोपोर्शन वी आर डूइंग एज सेविंग्स, दैट इज माय एपीएस. नाउ एमपीएस इज व्हाट, अगर मेरा इनकम में चेंज आ रहा है तो उस इनकम में चेंज की वजह से मेरा सेविंग्स में जो चेंज आएगा सो उसके रेशियो को जो डिटरमाइन करेगा दैट इज माय एमपीएस. इसको भी एक एग्जांपल से हम समझते हैं. अच्छा वी कैन सी द फॉर्मूला फर्स्ट, दैट इज डेल्टा एस अपॉन डेल्टा वाई. दैट इज जितना भी हमारा चेंज आ रहा है Y में, that should be divided by my change in income. एक example लेते हैं. For example, मेरा Y था 100 और इसमें मेरा consumption था 50. तो मेरा savings पे कितना हो जाएगा 50. Now मेरी income 100 से हो गई है 170. Let's take this an example. 170. अब 170 का consumption is 100. तो मेरा सेविंग्स कितना हो जाएगा 70. सो लेट्स कैलकुलेट डेल्टा वाई कितना है 70, डेल्टा सी इज 50 एंड डेल्टा एस
is basically 20. यही है. सो इफ द क्वेश्चन कम्स दैट यू हैव टू कैलकुलेट एमपीएस, तो एमपीएस कैसे निकालोगे? पहले फॉर्मूला लिखोगे, दैट इज डेल्टा एस डिवाइडेड बाय डेल्टा वाई. सो डेल्टा एस कितना है 20 एंड डेल्टा वाई कितना है 70, राइट. सो कितना आ जाएगा मेरे पास वैल्यू, दैट इज 0.28. सो दिस विल बी माई वैल्यू ऑफ MPS, that means जो भी मेरी increased income है उसको almost 0.28 I will do savings. Fine? I hope this much is clear. Now see some more important concepts about MPS. The first one says that the value of MPS varies between 0 and 1. So that means MPS का जो maximum value can be 1, right? And minimum value can be 0. अच्छा, अब 0 कब होगा एंड कब 1 होगा? तो यू कैन सी हियर, जब आपका एंटायर इनकम क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा, सो एमपीएस क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा. दैट मींस अगर अभी मेरा इंक्रीज इनकम है फॉर एग्जांपल 70, अभी 70 का 70 मैंने क्या करा, मैंने इसको कंज्यूम नहीं करा, मैंने सारा का सारा क्या किया, सेव कर लिया. सो इन दैट केस मेरा जो एमपीएस क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, क्योंकि मैंने कोई कंजम्पशन करा ही नहीं, मेरा सारा इंक्रीज इनकम क्या है, सेव है. अच्छा, द नेक्स्ट पॉइंट, वो 0 कब होगा, जब मेरा एंटायर इनकम क्या हो रहा है, कंज्यूम हो रहा है. जो 70 रुपीज एक्स्ट्रा आए हैं उसको मैंने क्या करा, कुछ भी सेव नहीं करा, मैंने वो सारा कंज्यूम कर लिया. सो इन दैट केस मेरा जो एमपीएस क्या हो जाएगा, वो 0 हो जाएगा. आई होप दिस मच इज क्लियर. नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट. Now let's see the savings equation. Now the savings equation is S equals to minus C bar plus 1 minus B into Y. Now let's see ये सब है क्या. So this S basically stands for your level of savings in the economy, कि आपकी economy में कितना level of savings है. And your minus C bar is basically the level of savings at zero level of income. Zero level of income पे या फिर जबकि जो नेगेटिव सेविंग्स है, दैट इज बेसिकली माइनस सी बार. वन माइनस बी इज बेसिकली माय एमपीएस एंड वाई स्टैंड्स फॉर माय लेवल ऑफ इनकम. अगर अब आपसे बोला जाए दैट यू हैव टू कैलकुलेट, या क्वेश्चन आए दैट यू हैव टू कैलकुलेट लेवल ऑफ सेविंग्स इन योर इकोनॉमी, तो आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? एक एग्जाम्पल की मदद से हम समझते हैं. फॉर एग्जाम्पल मेरे पास है नेगेटिव सी बार है 20, फाइन, तो इसको हम नेगेटिव में लिखेंगे. एंड 1 माइनस बी आई हैव इज 0.4 एंड वाई आई हैव इज फॉर एग्जांपल 500. अब आपको कुछ नहीं करना, यू हैव टू पुट ऑल दीज वैल्यूज इन द इक्वेशन जो आपको गिवन है. फाइन, जो इक्वेशन गिवन है उसमें बस आपने पुट करनी है. जैसे कि मैं करती हूँ, दैट माइनस सी बार, हाउ मच इज माइनस सी बार, दैट इज 20 प्लस 1 माइनस बी इज 0.4 इंटू 500. सो आई कैन राइट इट लाइक दिस. सो 180 is basically my level of savings in the economy. I hope this much is clear to you all, right? Now I am giving you two more questions. Now I want you to do them as homework and do share your answers with me in the comment section. Fine? So let me just give you one question. Oh, here my savings. आपको कैलकुलेट करना है. इट इज मिसिंग वेयर वन नेगेटिव सी बार इज 70, माय 1 माइनस बी इज 0.5 एंड माय वाई इज 1000. दिस इज क्वेश्चन वन. एंड द सेकेंड इज वेयर माय I'm just writing it as MPS.
So complete these two questions and share your answers with me in the comment section. Now let's see that what is the relationship between APC and APS, that how they are actually related. Fine. So here what it is written, that APC and APS is equals to 1. कि अगर हम APC और APS को एक प्लस करेंगे एंड सो वी विल गेट 1. बट कैसे, हाउ वी कैन से दैट माय एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम एंड टू सेव इज इक्वल्स टू 1. सो लेट्स प्रूव दिस. हाउ, एज यू ऑल नो दैट माय वाई इज इक्वल्स टू कंजम्पशन प्लस सेविंग्स. मैं पता है दैट हमारा जितना भी इनकम है या तो वो कंज्यूम होगा या तो वो सेव होगा. सो दैट्स व्हाई माय वाई इज इक्वल्स टू कंजम्पशन प्लस सेविंग्स. नाउ इफ आई डिवाइड बोथ द साइड्स बाय वाई, इफ आई डिवाइड बोथ द साइड्स बाय वाई, सो इन दैट केस व्हाट विल आई गेट, दिस इज समथिंग व्हिच आई विल गेट, दैट इज वाई बाय वाई इज इक्वल्स टू सी बाय वाई प्लस वाई एस बाय वाई. So I can write it like this, that 1 is equals to C by Y is basically APC and this is APS. So here you have this, that APC plus APS is equals to 1. मतलब APC और APS की value क्या होना चाहिए, 1 होना चाहिए plus करने के लिए. अगर मेरे पास given है APC 0.2, so that means मेरा APS कितना है 0.8, because इन दोनों को प्लस करके वैल्यू कितनी आएगी 1. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस दैट APC प्लस APS इज इक्वल्स टू 1. देन मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट, दैट द रिलेशनशिप बिटवीन MPC एंड MPS इज इक्वल्स टू 1. अब MPC और MPS के रिलेशनशिप 1 कैसे है, लेट मी जस्ट एक्सप्लेन यू दिस ऑल्सो, दैट हाउ दे आर रिलेटेड. ओके, द फर्स्ट इक्वेशन विल रिमेन द सेम, जैसा हमने पढ़ा अभी, द इन एमपीसी एंड एपीसी एंड एमपीएस एपीएस, द फर्स्ट इक्वेशन दैट विल रिमेन द सेम इन दिस क्वेश्चन फॉर दिस ऑल्सो, दैट एज वी ऑल नो दैट माय चेंज इन वाई इज इक्वल्स टू माय चेंज इन कंजम्पशन माय चेंज इन सेविंग्स. नाउ इफ आई डिवाइड बोथ ऑफ देम बाय डेल्टा वाई, अगर मैं दोनों साइड्स को क्या कर रही हूँ डेल्टा वाई से, इफ आई एम डिवाइडिंग इट, तो क्या आ जाएगा, डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा वाई इज इक्वल्स टू डेल्टा सी अपॉन डेल्टा वाई इज इक्वल्स टू डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा वाई. सो दैट मीन्स आई कैन राइट इट लाइक दिस, अगर मैं इसे सॉल्व करूंगी मैं लिख सकती हूँ दैट दिस इज इक्वल्स टू 1, दिस इज इक्वल्स टू माई MPC and this is equals to my MPS. That means MPC plus MPS is equals to 1. अगर मेरे पास value given MPC की that is 0.4, तो MPS की value कितनी हो जाएगी 0.6. So this is the relationship between MPC and MPS. I hope this much is clear to you. If you still have any doubt or any query, you can just comment your query and we will get back to you for sure.